हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। इस वीडियो में बात करेंगे दिल्ली हाई कोर्ट रोल नंबर वाइज कंप्लीट रिजल्ट ऑफ स्टेज 2 मेन डिस्क्रिप्टिव एग्जामिनेशन ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज ऑफ जूनियर जुडिशियल असिस्टेंट JJA और रिस्टोरर ओपन एग्जामिनेशन 2020 जो कि हुआ था 19 सितंबर को। आपका रिजल्ट आ गया है, कौन यहाँ पे पास है और कौन नहीं। तो देखिए, सबसे पहले अगर यहाँ पे इन रोल नंबर की बात करें, फॉर्म नंबर ये था, इनका नाम ये है, इनके पिताजी का नाम, ये किस कैटेगरी से सेलेक्ट हुई हैं, डिजेबल्ड हैं या नहीं है, एक्स सर्विसमैन है या नहीं है, कितने मार्क्स आए हैं और इनको पास किया गया है। ये जो रिजल्ट है ये रोल नंबर वाइज दिया गया है। आपको दुखी होने की ज़रूरत नहीं है, आप अपना रोल नंबर डालिए और देखिए। जैसे यहाँ पे रोल नंबर है भाई 101,001 GP, तो मैं यहाँ पे लिखूंगी, एक सेकंड, मैं यहाँ पे लिखूंगी ये वाली चीज़ 101,001 और क्या है 1 GP। अगर मैं सर्च करूंगी ना पूरे PDF में, कहीं पे भी आपका रोल नंबर होगा ना और आप पास हो गए तो आपको दिखाई दे जाएगा। ऐसे ही यहाँ पे देखो, और ये उन लोगों की नहीं है जो सिर्फ पास हैं, जो एब्सेंट भी रहे हैं उन लोगों को भी यहाँ पे दिखाया गया है कि भाई कौन लोग यहाँ पे एब्सेंट रहे हैं। तो जो एब्सेंट रहे तो वो तो ऑब्वियसली पास तो नहीं माने जाएंगे। ये आपका रिजल्ट है। यहाँ पर मैं बात करूँ तो नंबर ऑफ PDF, भाई 84 पेज का PDF है, 84 पेज देखने पड़ेंगे आपको, तो इतना देखने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, मैं एक बार वीडियो पॉज करके तब दिखा देती हूँ। ये पेज है 55। अब देखिए हम आ गए लास्ट पेज पे। इस पे बोला क्या है, द कैंडिडेट ऑफ मिस्टर अमित कुमार, जिनका रोल नंबर है ये, हु वॉज फाउंड इंडल्ज इन माल प्रैक्टिस, कुछ भाई गलत चीज पाई गई है उनकी, यूजिंग अनफेयर मीन्स उन्होंने यहाँ पे क्या होगा, उनका रिजेक्ट कर दिया गया और डिबार्ट रखा गया इन रिक्रूटमेंट से और फर्दर आने वाली रिक्रूटमेंट से जो कि कोर्ट से रिलेटेड है, आज से आगे आने वाले 5 साल तक। तो भाई अगर कोई पकड़ा गया तो 5 साल तक के लिए एग्जाम नहीं दे पाएगा। जो लोग यहाँ पे पास हुए हैं स्टेज 2 डिस्क्रिप्टिव एग्जामिनेशन ऑफ इंग्लिश जो आपका 19 सितंबर को हुआ था, शेल बी कॉल्ड टू टेक स्टेज 3 के लिए क्वालिफाइंग जो स्टेज है आपकी इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट होगा, 10 मिनट का ड्यूरेशन रहेगा, विच विल बी कंडक्ट बाय द कंप्यूटर पे टू एसेस कैंडिडेट मिनिमम स्पीड ऑफ 35 वर्ड पर मिनट इंग्लिश में टाइपिंग आनी चाहिए। स्टेज 3 जो इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट होगा वो आपको बता दिया जाएगा, मार्च 2022 में हो जाएगा, जहां तक भाई इनका है। हाउएवर एग्जैक्ट डेट आपको बता दी जाएगी कोर्ट के थ्रू, ऑफिशियल वेबसाइट पे पता चल जाएगा। तो बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशन जो लोग यहाँ पे सेलेक्ट हुए हैं, और अपनी तैयारी को जारी रखिएगा। टाइपिंग वाला टेस्ट आपका मार्च में होने के पूरे पूरे चांसेस हैं। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू सो मच।